बच्चों ये है क्लिनिक प्लस शैम्पू। इसे हिंदी में क्लिनिक प्लस शैम्पू कहते हैं। ये बालों को मजबूत बनाता है और टूटने से बचाता है। ये क्लिनिक प्लस शैम्पू है। प्यारे बच्चों ये देखो, ये है सनसिल्क शैम्पू। इसे हिंदी में सनसिल्क शैम्पू कहते हैं। ये बालों को स्मूथ बनाता है और उलझन दूर करता है। ये सनसिल्क शैम्पू है। अब ये देखो बच्चों, ये है हेड शोल्डर्स शैम्पू। इसे हिंदी में हेड एंड शोल्डर्स शैम्पू कहते हैं। ये डैंड्रफ हटाता है और स्कैल्प को साफ रखता है। ये हेड एंड शोल्डर्स शैम्पू है। देखो बच्चों, ये है डव शैम्पू। इसे हिंदी में डव शैम्पू कहते हैं। ये बालों को डव मुलायम शैम्पू बनाता है है और गहराई से पोषण देता है। ये डव शैम्पू है। प्यारे बच्चों ये देखो, ये है पैंटीन शैम्पू। इसे हिंदी में पैंटीन शैम्पू कहते हैं। ये बालों को मजबूत बनाता है और चमकदार करता ये है। पैंटीन शैम्पू है। अब ये देखो बच्चों, ये है ट्रेसेम शैम्पू। इसे हिंदी में ट्रेसमे शैम्पू कहते हैं। ये ट्रेसमे शैम्पू है। ये बालों को प्रोफेशनल लुक देता है और फ्रिज कंट्रोल करता है। देखो बच्चों, ये है हिमालय शैम्पू। इसे हिंदी में हिमालय शैम्पू कहते हैं। ये हर्बल होता है और बालों को नेचुरली साफ करता है। ये हिमालय शैम्पू है। प्यारे बच्चों ये देखो, ये है पतंजलि शैम्पू। इसे हिंदी में पतंजलि शैम्पू कहते हैं। पतंजलि। ये आयुर्वेदिक होता है और बालों को जड़ों से मजबूत करता है। ये पतंजलि शैम्पू है। अब ये देखो बच्चों, ये है लोरियल शैम्पू। इसे हिंदी में लोरियल शैम्पू कहते हैं। ये बालों को सिल्की बनाता है लॉरियल और शैम्पू डैमेज है। रिपेयर करता है। देखो बच्चों, ये है वाटिका शैम्पू। इसे हिंदी में वाटिका शैम्पू कहते हैं। ये नारियल से बना होता है और बालों को पोषण देता है। ये वाटिका शैम्पू है। प्यारे बच्चों ये देखो, ये है क्लियर शैम्पू। इसे हिंदी में क्लियर शैम्पू कहते हैं। ये ये क्लियर डैंड्रफ शैम्पू है। हटाता है और स्कैल्प को हेल्दी बनाता है। अब ये देखो बच्चों, ये है इंदुलेखा शैम्पू। इसे हिंदी में इंदुलेखा शैम्पू कहते हैं। ये हेयर फॉल कम करता है और बालों की ग्रोथ बढ़ाता है। देखो बच्चों, ये है वाव शैम्पू। इसे हिंदी में वाव शैम्पू कहते हैं। ये केमिकल फ्री होता है और बालों को नेचुरल शाइन देता है। ये वाव शैम्पू है। प्यारे बच्चों ये देखो, ये है बायोटिक शैम्पू। इसे हिंदी में बायोटिक शैम्पू ये कहते हैं। बायोटिक ये शैम्पू हर्बल है। होता है और बालों को जड़ों से साफ करता है। अब ये देखो बच्चों, ये है मामा अर्थ शैम्पू। इसे हिंदी में मामा अर्थ ये शैम्पू मामा कहते अर्थ हैं। शैम्पू है। ये टॉक्सिन फ्री होता है और बालों को सुरक्षित रखता है। देखो बच्चों, ये है खादी शैम्पू। इसे हिंदी में खादी शैम्पू कहते हैं। ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना होता है और बालों को मजबूत करता है। प्यारे बच्चों ये देखो, ये है गार्नियर शैम्पू। इसे हिंदी में गार्नियर शैम्पू कहते हैं। ये फ्रूटी एक्सट्रैक्ट से बना होता है ये गार्नियर शैम्पू है। और बालों को फ्रेश बनाता है। अब ये देखो बच्चों, ये है मीरा शैम्पू। इसे हिंदी में मीरा शैम्पू कहते हैं। ये जड़ी बूटियों से बना होता है और बालों को लंबा बनाता ये है। मीरा शैम्पू है। देखो बच्चों, ये है रिजॉइस शैम्पू। इसे हिंदी में रिजॉइस शैम्पू कहते हैं। ये बालों ये को सिल्की रिजॉइस बनाता है शैम्पू और है। स्मूथ फील देता है। प्यारे बच्चों ये देखो, ये है हर्बल एसेंसेस शैम्पू। इसे हिंदी में हर्बल एसेंस ये शैम्पू कहते herbal हैं। essence ये खुशबूदार shampoo है। होता है और बालों को मुलायम बनाता है।